हेलो व्यूअर, आप देख रहे हैं एसएन इन्फोटेक। आज के इस सेशन में हम रिव्यू करेंगे इस एबी कंपनी के कीबोर्ड का। एबी जो है एनीबडी कैन कनेक्ट, एक न्यू कंपनी है और हमारे पास इसका कीबोर्ड अवेलेबल है। ये एक स्टैंडर्ड वायर्ड कीबोर्ड है जो कि बहुत ही सस्ता है। इसका बेसिक प्राइस है 160 प्लस जीएसटी। अगर आप नेट लीजिएगा तो वो 190 के आसपास पड़ेगा। इसमें 104 कीज़ है। ऊपर में फंक्शन की के साथ मल्टीमीडिया फैसिलिटीज़ आपको मिलेगी, रुपीज़ का सिंबल मिलेगा और जो हम प्रेस करते हैं वो 5 मिलियन टाइम तक हम इसके कीबोर्ड को प्रेस कर सकते हैं। इसका वारंटी 1 साल मिलेगा। अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो हमारे पास कांटेक्ट कीजिए। हमारा कांटेक्ट नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है। अगर आप बल्क ऑर्डर करते हैं तो हम इसका प्राइस और भी ज़्यादा लेस करेंगे।